शॉकर वर्क नहीं करेगा क्योंकि ऑयल नहीं डाला, इंजन ऑयल डाल दिया। देखिए तो गाइस फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो आप लोग देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजोली। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखिए हमारे पास हीरो कंपनी का स्प्लेंडर बाइक है और मुझे काफी भाई लोगों ने कमेंट किया था कि भाई हम बाइक का हैंडल का काम कर दिए, फ्रंट व्हील का वायरिंग चेंज कर दिए, फिर भी बाइक में फ्रंट से झरझर का काफी ज्यादा साउंड है। इसके लिए हमने वाइजर को ओपन करके बाइक को ड्राइव किए, फिर भी वजह से झरझर का साउंड आ रहा है। तो साउंड कहाँ से आ रहा है? वो साउंड आते रहता है बाइक का जो फ्रंट वाला सस्पेंशन है, शॉकर से साउंड आते रहता है। तो साउंड को कैसे रिमूव करें, ये काफी मैकेनिक भाई लोगों को कमेंट है कि भाई शॉकर का साउंड है उसको कैसे हम रिमूव करें, क्योंकि शॉकर से साउंड रिमूव ही नहीं हो रहा, शॉकर से झरझर का साउंड आ रहा है। एक हमने न्यू स्प्लेंडर बाइक का वीडियो बना करके डाले थे अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसमें मुझे काफी कमेंट आया था भैया इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताइए, क्योंकि मेरे पास काफी बाइक है जिसमें शॉकर से साउंड आता है। ये नहीं कि गड्ढा में जाने का खटाक का साउंड है। जब हम बाइक को प्लेन सड़क पर ड्राइव करते हैं उस टाइम सब हमारा सस्पेंशन जो फ्रंट वाला शॉकर ऊपर नीचे वर्क करता है, एकदम झरझर डुब का साउंड आता है। फ्रंट शॉकर असेंबल है। जब हम बाइक को ड्राइव करते हैं उस टाइम प्लेन सड़क पे करते हैं उस तरह से, इस तरह देखिए ऊपर नीचे थोड़ा होते रहते हैं। उस टाइम शॉकर से झरझर डुब झरझर का साउंड आता है, लेकिन शॉकर से साउंड आते रहते हैं। तो उस साउंड को कैसे रिमूव करना है बिल्कुल आसानी से अपने वर्कशॉप पे, वो आपको हम बतलाएंगे। इसके लिए शॉकर को सिर्फ ओपन करना पड़ेगा, पार्ट ओपन नहीं करना है। हैंडल को भी ओपन, क्योंकि हैंडल का बोल्डेसर बिल्कुल बुरी तरह से खत्म हो गया था, तब इस बाइक को हम बोल्डेसर को भी रिप्लेस करेंगे। उसके साथ शॉकर में एक साउंड था, काफी दिनों से शॉकर में साउंड था, लेकिन क्लाइंट बोला कि सर्विस टाइम हम इस शॉकर को रिपेयर करवाएंगे। तब तक बाइक का हैंडल से भी साउंड है, लेकिन शॉकर का साउंड रिमूव नहीं करवाया था। अभी इस बाइक को हम शॉकर का साउंड को रिमूव करेंगे, अब आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखलाएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने। इससे पहले चलिए फटाफट से बाइक के शॉकर से हम जो भी इसके अंदर ऑयल है उस ऑयल को हम बाहर निकाल लेते हैं। उसके बाद आपको बताएंगे शॉकर में क्या सेटिंग करना है, क्या जुगाड़ करना है। जो झरझर साउंड रहता है वो साउंड 100% रिमूव हो जाएगा। तो फिर देखिए बाइक का शॉकर को हमने यहाँ पे ऑयल को बाहर निकाल लिया, 2 स्प्रिंग था, 2 ये बूस्ट दिया था, इसके अंदर 2 वार्सल था, सभी को हमने यहाँ पे ओपन कर लिया। उसके बाद शॉकर को हमने उल्टा करके रख दिया ताकि इसके अंदर जो भी ऑयल होगा बूंद बूंद करके बाहर निकल जाए। शॉकर यहाँ से लीकेज वगैरह कुछ भी नहीं है, इसका एलसी वगैरह कुछ नहीं रिप्लेस करना, सिर्फ और सिर्फ बाइक में शॉकर से झरझर का साउंड आ रहा था। इस साउंड को भी आप लोग को रिमूव करके दिखलाएंगे। 100% इस ट्रिक आप यूज कीजिए तो आपके वर्कशॉप पे भी अगर ऐसा प्रॉब्लम कोई बाइक लेकर आता है जिसमें शॉकर से झरझर का साउंड आ रहा है, ये नया बाइक में भी ज्यादा देख रहे हैं, शॉकर से ऑयल निकाल लेना है। अगर शॉकर लीक है तो उस टाइम आपको एलसील चेंज कर देना है। अगर शॉकर लीक नहीं है तो हम एलसील रिप्लेस करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। देखिए सभी ऑयल को हम बाहर निकाल लिए। अब कुछ देर हम छोड़ देते हैं ताकि शॉकर से बूंद बूंद करके ऑयल निकल जाएगा। उसके बाद सभी पार्ट को हम प्रॉपर अच्छा से वॉश करेंगे। शॉकर को हमने उल्टा करके रख दिया, शॉकर के अंदर जो भी ऑयल था वो बूंद बूंद करके बाहर निकल के, शॉकर लीक नहीं थे, इसका एलसील इसलिए रिप्लेस नहीं किया। देखिए शॉकर हमारा प्रॉपर ये बिल्कुल खाली पाइप है, इसके अंदर कुछ भी नहीं डाले हैं। सबसे पहले बात कर ले, शॉकर जो झरझर का नॉइज आ रहा है तो उस टाइम सबसे पहले एक काम करना है, आपको शॉकर पाइप को ओपन कर लेना है। जैसे पाइप को ओपन किया तो उस टाइम पाइप के अंदर एक ये बूस लगा है एक ये बूस लगा। शॉकर को जब भी 2 पार्ट कीजिएगा, पाइप को बाहर निकालिए लेग से, उस टाइम आपको इसके अंदर बूस्ट मिल जाता है। बूस्ट को आपको करना है इसमें उंगली डाल देना, इस होल में आपको इस तरह उंगली डाल के इसको इस तरह मूव करके चेकअप करना है। मूव किया तो उस टाइम में बूस्ट जो है इसके अंदर वाला मूव होगा, तो उस टाइम आपको क्या करना है, एक हैमर लेना है, एक ये हैमर लेना है। हैमर के ऊपर पैप को इस तरह से पटक क्या करना है, इस बूस्ट को आपको जाम करना है। इससे होगा क्या, शॉकर के बूस्ट जो ढीला रहेगा प्रॉपर टाइट हो जाएगा। फिर उसके बाद उंगली डालकर देखिए बूस्ट मूव नहीं करेगा, फिर आप इस तरह से थोड़ा दबाव डाल दीजिएगा, फिर वो बूस्ट जो ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा, फिर आपको शॉकर से साउंड नहीं होगा। दूसरा हो गया कि आपको उसके बाद भी साउंड रिमूव नहीं होने की, ये ट्रिक यूज कर लिए, शॉकर ऑयल डाल दो उसके बाद भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा है, उस टाइम आप शॉकर ऑयल बिल्कुल शॉकर के अंदर नहीं डालना है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, शॉकर के अंदर शॉकर ऑयल बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि शॉकर ऑयल पतला होता है और शॉकर के अंदर में जो हाइड्रोलिक लगा है, अंदर में छोटे छोटे पार्ट लगा है, उसमें क्या तो वो घिस जाता है या फिर उसमें कोई प्रॉब्लम, बस न्यू बाइक में भी आ जाता है, उसमें अगर हाइड्रोलिक में कोई प्रॉब्लम होगा उसके लेकर क्या होता है, शॉकर से झरझर डुब का साउंड आने लगता है। उसके लेकर कई बार तो पाइप भी चेंज कर देते हैं तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होता, उसके लेकर शॉकर असेंबल ही रिप्लेस करना पड़ता है। और शॉकर में कुछ ताम झाम है नहीं, तो उस टाइम आपको सबसे पहले एक काम करना, आपको एक नया इंजन ऑयल लेना। देखिए आपको नया इंजन ऑयल लेना, जी हाँ फ्रेंड्स आपने सही सुना, नया इंजन ऑयल लेना है, शॉकर ऑयल बिल्कुल नहीं लेना, इंजन ऑयल लेना है। और इंजन ऑयल लेकर के शॉकर में डालना है, कितना ml डालना है वो भी आपको इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। इससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक करके वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। फिलहाल ये मेरे पास कैस्ट्रोल का इंजन ऑयल है और ये मेरे पास एक जार है जो कि यहाँ पे ml लिखा हुआ है, डीपली आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं ml लिखा हुआ है। तभी हम क्या करेंगे, इसमें 150 ml स्प्लेंडर बाइक में शॉकर ऑयल डालेंगे।
इंजन ऑयल डालेंगे। अगर सॉकर ऑयल डाल रहे हैं तो 165 ml आपको डालना है। अगर आप इंजन ऑयल डाल रहे हैं तो 150 ml डालना है 100 ग्राम। देखिए यहाँ हम 150 ml सॉकर ऑयल इंजन ऑयल डाल रहे हैं। देखिए इंजन ऑयल का लेवल थोड़ा हम हाई कर दे। 150 ml इंजन ऑयल हम इसमें ले लिए। अब क्या करना, सॉकर के अंदर डाल देना इंजन ऑयल। सॉकर ऑयल बिल्कुल नहीं डालना, डायरेक्ट इंजन ऑयल रखो। इंजन ऑयल का लेयर जो थोड़ा मोटा होता है और जो हमारा हाइड्रोलिक घिसा हुआ पार्ट है उसको कवर कर लेगा और सॉकर का साउंड 100% रिमूव हो जाएगा, जो ढुबुर ढुबुर का साउंड आ रहा था। इंजन ऑयल डालने के बाद 3-4 बार आपको सॉकर पैम्प को इस तरह से ऊपर नीचे स्क्रॉल कर देना। इससे होगा क्या, इसके अंदर जो भी एयर बबल्स होगा वो बाहर निकल जाएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना, ये आ जाता है सॉकर का स्प्रिंग। स्प्रिंग में देखिए एक तरह से लेयर कम है, एक तरह से लेयर ज्यादा है। तो जिस तरह से लेयर कम है उसको आपको नीचे डाल देना है। वाह यार देखिए मजे से चला गया अंदर। अब उसके बाद देखिए वाशर भी नहीं, वाशर को डाल देना। अगर वाशर नहीं रहेगा सॉकर पे उस टाइम भी सॉकर से साउंड आएगा। जस्ट उसके बाद बूस्ट मिल रहा है, बूस्ट को डाल देना है। जस्ट उसके बाद आपको ऊपर वाले इस नट को आपको यहाँ पे टाइट कर देना है। इस तरह से आप सॉकर का काम कंप्लीट कीजिए। अगर सॉकर से झर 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 का काफी ज्यादा साउंड आ रहा है तो, अगर इसके बाद भी साउंड रिमूव नहीं हो रहा तो आप एक बार हमें कमेंट करके जरूर पूछिएगा। दूसरा भी इसका सोल्यूशन है, ये नहीं कि ये की ट्रिक है, दूसरा भी ट्रिक है वो भी आपको बताऊंगा। ये ट्रिक फॉलो करने के बाद साउंड रिमूव नहीं हो रहा है तो आप हमें बस कमेंट करना है, वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है बस। फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में बदलेंगे नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है। फिलहाल इस सॉकर को आपको इंजन ऑयल डालने के बाद आपको दिखला रहा है सॉकर किस तरह से वर्क कर रहा है। देखिए क्योंकि आप लोगों को मन में डाउट आता है कि सॉकर वर्क नहीं करेगा क्योंकि ऑयल नहीं डाला, इंजन ऑयल डाल दिया। देखिए सॉकर जो है मस्त मोला मक्खन की तरह प्रॉपर वर्क कर रहा है। सॉकर बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, नहीं सोचे सॉकर हार्ड हो जाएगा। सॉकर बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, प्रॉपर स्मूथनेस सॉकर वर्क कर रहा है। हमारा फ्रंट सस्पेंशन स्मूथनेस वर्क कर रहा है इंजन ऑयल डालने के बाद भी। इसके बाद भी साउंड रिमूव नहीं हुआ तो आप हमें एक बार जरूर कमेंट कीजिएगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। जितना ml हम मान लीजिए 150 ml इस सॉकर में डाला, 150 ml इस सॉकर में भी ऑयल डालना है। इसी तरह से दोनों सॉकर को आपको परफेक्ट सेटिंग कर लेना, बाइक में सॉकर को सेट कर देना। फिर आपको गड्ढे वाले जगह पे बाइक को ड्राइव करके चेकअप करना, 100% साउंड रिमूव हो जाएगा। ऐसा नहीं कि नहीं रिमूव होगा, 100% साउंड रिमूव होगा। उसके बाद भी सॉकर का साउंड रिमूव नहीं हो रहा है तो आप हमें एक बार कमेंट कीजिएगा। फिर से मैं आपको बता रहा हूं, एक बार आप हमें कमेंट कीजिएगा। मैं इसका नेक्स्ट टॉपिक पे बताऊंगा क्या इसका जुगाड़ है। उसके लिए आपको लेथ पे जाना पड़ेगा, वो जुगाड़ के लिए लेथ पे जाना पड़ेगा और सॉकर को पार्ट बाय पार्ट ओपन करना पड़ेगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।